स्पेशल उनके लिए वीडियो जो गोप्रो लेने के लिए सोच रहे हैं, पर पैसे, क्योंकि भाई 40-50 हज़ार रुपये, 30-40 हज़ार रुपये, मतलब इतने तक ही आते हैं गोप्रो कैमरे, अगर अच्छा मॉडल लोगे तो। ठीक है, तो इतना कोई छोटा अमाउंट तो है नहीं कि कोई आंख बंद करके खर्च कर दे। कोई खर्च करेगा तो भाई सोच समझ के ही खर्च करेगा कि मुझे बेनिफिट है या नहीं है। अगर आप लोग वीडियो बनाना चाहते हो, चाहे व्लॉगिंग हो चाहे मोटो व्लॉगिंग हो, और गोप्रो लेना चाहते हो, तो भाई मेरा सजेशन है बेफिक्र ले सकते हो, बेफिक्र ले सकते हो। पैसा बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा, बस वीडियो बनाने वाले चाहिए। अगर लेने के बाद उसको घर में सजा के रख दोगे तो पैसा तो वेस्ट होगा फिर, है ना। अगर यूज़ कर सकते हो तो भाई यूज़ करो, जितना यूज़ कर सकते हो ना उतना यूज़ करो।